सवाल आए, थोड़ा सा मैं खफा हो गया अपने आप से, थोड़ा सा तुझ पे भी बेवजह ही मलाल आए। Welcome to Monk and Parmanu. Today we are going to discuss our new topic named as heat engines. हम जानते हैं कि नेचर के नियम के अनुसार हीट हमेशा हायर टेम्परेचर टू लोअर टेम्परेचर मूव करती है। अगर उस हीट को जो हायर टेम्परेचर टू लोअर टेम्परेचर मूव कर रही है उसको बीच में इंटरसेप्ट करते हुए बीच में उसके एक ऐसी यूजफुल ऑब्जेक्ट रख दी जाए जिस हीट को हम यूज़ कर पाएँ किसी कन्वर्जन में या फिर यूज़फुल वर्क डन में, तो उस मशीन को या उस ऑब्जेक्ट को जो हमने बीच में इंटरसेप्ट करके रखी है जिसके द्वारा हम यूज़फुल वर्क कर रहे हैं उसको हम बोलते हैं इंजन। यानी कि बेसिकली इंजन वो डिवाइस होगा जो उस फ्लो ऑफ हीट से यानी कि हीट फ्रॉम हायर टू लोअर मूव कर रही है उसको यूज़ करते हुए कुछ ना कुछ वर्क डन दे, उसको हम बोलते हैं हीट इंजन। ए मशीन दैट कैन कन्वर्ट हीट इनटू वर्क इज सेड टू बी ए हीट इंजन। There are 5 necessary conditions to be a useful heat engine। यानी कि हीट इंजन एक यूज़फुल डिवाइस बन सके या फिर वो अच्छे से काम कर पाए उसकी 5 नेसेसरी कंडीशंस होती हैं। जो फर्स्ट कंडीशन वो है ए हीट इंजन मस्ट बी ऑपरेट कंटिन्यूसली। ये कोई भी हीट इंजन वो कंटिन्यूसली यूज़ हो तभी वो अच्छा काम कर पाएगा, ऑन ऑफ कंडीशन में वो अच्छा काम नहीं करेगा। सेकेंड जो है वो है एब्जॉर्ब हीट एट हायर टेम्परेचर एंड रिजेक्ट हीट एट लोअर टेम्परेचर। ये भी एक नेसेसरी कंडीशन है कि हीट वो एब्जॉर्ब करता हो हायर टेम्परेचर से और रिजेक्ट करता हो टू ए लोअर टेम्परेचर। इसका अपोजिट होगा तो वो हीट इंजन नहीं कहलाता है, इसका अपोजिट होगा तो वो रेफ्रिजरेटर कहलाता है। ए हीट इंजन हैज़ टू ऑपरेट बिटवीन 2 हीट रिजर्वोयर्स। यानी कि जो हीट इंजन है वो हमेशा 2 रिजर्वोयर्स के बीच में काम करेगा, एक हायर टेम्परेचर पर एक लोअर टेम्परेचर पर। द प्रोसेसेस दैट टेक प्लेस इनसाइड एन इंजन मस्ट नॉट कोज परमानेंट चेंज। वो परमानेंट चेंज प्रोड्यूस नहीं करने वाली हो। दिस मीन्स दैट एन इंजन हैज़ टू ऑपरेट इन ए साइकिल। यानी कि उस इंजन को हम साइकिल में यूज़ कर सकें, हीट से वर्क डन एंड वर्क डन से दोबारा हीट में अगर हम उसको कन्वर्ट कर सकते हैं तो वो साइक्लिक मैनर में यूज़फुल है। तो उसी इंजन को हम एक परफेक्ट इंजन बोलेंगे जो कि साइक्लिक मैनर में यूज़ किया जा सकता है। द मटीरियल यूज्ड इन द ऑपरेशन ऑफ एन इंजन इज कॉल्ड द वर्किंग सब्सटेंस। कि जो भी मटेरियल हम यूज़ करेंगे उस इंजन को फेड करने के लिए, जैसे उस इंजन को फ्यूल करने के लिए फ्यूल डालते हैं, उसी तरह जो भी उस इंजन के लिए फ्यूल होगा उसको हम बोलते हैं वर्किंग सब्सटेंस। जिस तरह स्टीम इंजन के अंदर स्टीम वर्किंग सब्सटेंस है वैसे ही वो वर्किंग सब्सटेंस कहलाता है। अब हम बात करते हैं एफिशिएंसी ऑफ एन हीट इंजन के बारे में। एफिशिएंसी ऑफ एन हीट इंजन इज द एक्सटेंट और डिग्री टू विच इट इज़ सक्सेसफुल इन कन्वर्टिंग हीट इनटू वर्क ड्यूरिंग वन कंप्लीट साइकिल। अगर हम इसको हिंदी में समझना चाहें तो एक इतनी सी बात है कि कोई भी हीट इंजन उसका जो वर्क है, जो उसका काम है वो है हीट को वर्क डन में कन्वर्ट करना। अगर उसकी कार्य कुशलता यानी कि उसकी जो क्षमता है कार्य करने की वो अच्छी है, यानी कि वो हीट को कन्वर्ट करता है वर्क डन में बिल्कुल विदाउट एनी लॉस, तो उसको मानेंगे उसकी अच्छी एफिशिएंसी है, यानी कि उसकी जो कार्य करने की क्षमता है वो बहुत ही ज़्यादा अच्छी मानी जाएगी। लेकिन अगर कोई इंजन हीट लेने के बावजूद भी बहुत ही थोड़ा सा काम करता है उसको हम बोलते हैं लेस एफिशिएंट। यानी कि जो एफिशिएंसी है वो उस इंजन की कार्य क्षमता बताती है कि वो अच्छा काम करता है या कम काम करता है। इट इज़ ए रेशियो ऑफ नेट वर्क डन टू हीट एब्जॉर्ब ड्यूरिंग वन कंप्लीट साइकिल। ये जो हीट इंजन की एफिशिएंसी है वो रेशियो होता है नेट वर्क डन टू द हीट एब्जॉर्ब। ऊपर हम नेट वर्क डन रखते हैं और नीचे कितनी उसने हीट एब्जॉर्ब करी है उस साइकिल के दौरान। तो इसको हम यूजुअली नोट करते हैं द लेटर नीटा। इन द फिगर वी हैव 2 हीट रिजर्वोयर्स, वन इज हॉट एंड वन इज कोल्ड। द अपर वन इज हॉट एंड द लोअर वन इज कोल्ड। अब इसके बीच में हम एक हीट इंजन ई इंट्रोड्यूस कराते हैं जो कि Q1 हीट एब्जॉर्ब करता है, यानी कि हीट सप्लाई है वो Q1 है इस हीट इंजन के अंदर। तो उस Q1 हीट को वो यूज़ करते हुए W वर्क करता है और Q2 हीट वो कोल्ड रिजर्वोयर में रिजेक्ट कर देता है।
तो यहाँ पर जो वर्क डन आता है वो आता है Q1 माइनस Q2। वर्क डन लिखते हैं हम इन रिस्पेक्ट ऑफ हीट्स, यानी कि उसने Q1 हीट यूज करते हुए, Q1 हीट एब्जॉर्ब करते हुए Q2 हीट रिजेक्ट कर दी। तो Q1 माइनस Q2 इज द हीट रिटेन्ड बाय दैट इंजन, और वही उसका वर्क डन होता है कि उसने कितना वर्क किया है। तो अकॉर्डिंग टू द फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स वी हैव डेल्टा U इज इक्वल टू Q1 माइनस Q2 माइनस W इज इक्वल टू 0, क्योंकि यहाँ पे जो वर्क डन है वो W है, तो W इज इक्वल टू होगा Q1 माइनस Q2। इसको हमने आसानी से प्रूव कर दिया है यूजिंग फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स। क्योंकि यहाँ पर जो डेल्टा U है वो 0 सिर्फ एक ही कंडीशन में हो सकता है, वो जो कि हमने नेसेसरी कंडीशन पढ़ी थी कि किसी भी इंजन के अंदर कोई भी परमानेंट चेंज नहीं आना चाहिए, वो साइक्लिक मैनर में काम करना होगा उसको, और वो उसी स्टेट में दोबारा रिटर्न होगा, यानी कि उसकी जो इंटरनल एनर्जी है वो चेंज नहीं होनी चाहिए किसी भी कंडीशन में, उसी को हम एक अच्छा हीट इंजन बोलते हैं। तो यहाँ पर डेल्टा U 0 होगा तो W इज इक्वल टू Q1 माइनस Q2 ऑटोमेटिकली हमें मिल जाएगा। एंड हेयर Q2 कंट्रीब्यूट्स टू द एनवायरमेंट थर्मल पोल्यूशन। तो जो ये Q2 हीट है ये रिजेक्ट होती है बाहर, जैसे कोई भी इंजन काम करता है, जैसे कोई बाइक का इंजन है, अगर वो काम कर रहा है तो वो हीट प्रोड्यूस करता है बाहर के इन्वायरमेंट में, तो वो हीट निकालेगा तो वो गर्म हो जाता है। इस वजह से क्या होता है, इन्वायरमेंट थर्मल पोल्यूशन होता है, यानी कि इन्वायरमेंट में गर्मी बढ़ती है। तो यहाँ पर हम निट्टा लिख सकते हैं W/Q1, और यहाँ पर W की वैल्यू अगर हम सब्स्टिट्यूट करें तो वो होगी Q1 माइनस Q2 ओवर W1, और डिवाइड करने के बाद हमें मिलता है 1 माइनस Q2 ओवर Q1। यही है निट्टा, यानी कि एफिशिएंसी ऑफ ए हीट इंजन।